हेलो गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू न्यू ब्लॉग। उम्मीद करते हैं आपके घर में बहुत ही अच्छे हैं। और ये लग रहे हैं काम में, घर पर ही लैपटॉप चला रखा है। और मेरी तबीयत इतनी ख़राब है कि मैं सुबह से उठी नहीं, चाय इन्होंने बनाई थी, इन्होंने पी चाय, मेरे को भी पिलाई। पर मेरे तो जी दुख सपावा, इन्होंने माता ही पिलाई थी बना के। ये सियाना छोरा है, पर मेरे लिए तो नहीं, अपने लिए बनाई होगी, क्योंकि मेरे लिए स्पेशल बनाते नहीं है कभी। ए बहन तो चाय भी पिया दे और एक तो ऊपर दिलू भी करे। आज तो पिलाई, पर मेरे लिए स्पेशल बनाते नहीं सुबह कभी। तेरे लिए थी मैं खाऊं उठ जाएगी यार। पर मेरा ये जी दुख सा इतना भाव है, जी करे कुछ चटपटी चीज खा लूँ या कुछ। पता नहीं, रात को भी तबीयत इतनी खराब थी और रात को भी काफ़ी देर तक जागते रही। फिर हमारा गेट ठुक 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 हुआ, हम दोनों डर गए 1 बजे। हेलो। तो फिर गेट खटखट हुआ, ये जाने लगे बाहर। मैंने कहा ना, नहीं जाना, क्या पता कौन हो। फिर भी ये गए लाइट चसा के, और देखा तो फिर कोई नहीं। फिर मुझे वॉशरूम जाना था, फिर मैं कहा चलो, नहीं बोले जा। मैं कौन जाऊँ, मुझे डर लगे। फिर ये गए। फिर रात को थोड़ी सी बारिश आई थी, पत्ते पत्ते गिर रहे हैं, और मेरे को जुकाम हो गया। पंखा भी चलवा लिया था, एकदम गर्मी लगने लगी। पता नहीं क्या हो रहा। और ये काम कर रहे हैं, दिमाग भी खराब है बेचारे का। चलिए पूरे ब्लॉग में बने रहिए, देखते हैं कहीं जाते हैं या नहीं, और दिखाती हूँ आपको। गर्मी भी आने लगी है, थोड़ी थोड़ी ठंड, थोड़ी थोड़ी गर्मी। दोपहर को बहुत गर्मी होती है, सुबह शाम ठंड होती है। मैंने शावर ले लिया है, आज मैंने हेड भी वॉश किया है, और मैंने गोपू को दिया है एप्पल काट के। अब मैं खा रही हूँ, और जिसको खाना अपने घर काट के खा लो मंगा के। मैं तो खा रही हूँ, और पूरे ब्लॉग में बने रहिए, देखते क्या करते हैं और क्या नहीं। मैंने बिना घी की रोटी ली है, क्योंकि मेरी तबीयत ठीक नहीं है ना। बिना घी की लिया मैंने, और इसमें डाल रखी है हरी मिर्च, सौगरी, मेथी, धनिया वगैरह सब चीज़। और साथ में है देसी लस्सी, साथ में है लस्सी। और अब खाते हैं, और जिसको खानी अपने घर बना के और खाओ। ऐसे प्लेट में फैला के मजा आता है खाने में। मजा आ गया। जिसको भी खानी है अपने घर बनाओ और खाओ। गाइस अब ये देखो, ये काम करते करते इन्हें खाना है मीठा। पहले बोले गुलगुले बना दे, मगर गुलगुले में बहुत समय लगा। कुछ नमकीन बता दो, कुछ चटपटा मैं भी खा लूँगी। बट ये खाने लगे। कोई नहीं, काफ़ी दिन हो गए इसे लाए, मैं भी खाती हूँ और टेस्ट करती हूँ, मेरा ही मन कर रहा है। किस किस ने खाए ये रोल, बताना मुझे कमेंटों में। और इसको क्या कहते हैं, हम तो तिल के रोल बोलते हैं इसको, काजू वाले। तो गाइस यहाँ बन रही है दोपहर का खाना। ये देखिए रोटी बन चुकी है, कुछ थोड़ी सी रह गई है। इसमें है सब्जी, आलू सोगनी वगैरह की। और ये अंदर है, काम कर रहे हैं। धूप निकली हुई है बाहर, तबीयत ऐसे ही है, हवा भी चली हुई है। दोपहर का लंच आ चुका है, इसमें रोटी, इसमें लस्सी। और ये देखो, खड़े हो लो, खड़े हो लो, खड़े हो लो, मेरी तबीयत खराब, चिल्लाओ ना, जल्दी हो जाओ। मैं कुछ भी समझ को नहीं आया, बस रोटी बना दी, डाल दी और खा लो। बतलाना चाहूं मैं उसकी गली। क्या कह रहे हो? मैं बोल रहा हूँ कौन सा ना बोलो तो क्या कह रहे हो? लस्सी गाल ले नहीं, अब तक क्या बोले? गिट ले। आप नहीं गिटवाऊंगी, रुक जाओ, लासी ले गिटवाऊँ। लो, पूरी लासी की केतली ढेको, गिराना दियो। तो गाइस ये खा रही है खाना दोपहर का। जिसने नहीं खाया वो भी अपने घर खा लो। ये आलू की सब्जी थाली में फैला के, और ये बाइट। ये लस्सी। मज़ा आता है ऐसे खाने में, देखो ऐसे खाने में।
तो भाई सावरना अभी लिया है, लेट हो गए थे आज हम, और इन्होंने थोड़ी सफ़ेदी और करी है गाड़ी वाले में। सो अब बनाया है मैंने दलिया। दलिया पर ना आज पानी ज़्यादा पड़ गया, बिल्कुल पतला हो गया, जैसे गिलास में डाल के पी लो। और साथ में रोटी है, सब्जी और अचार है। ऐसी सवेरे यही सब्जी देखी तो स्वाद लग गई। चलिए खा लो।